रात के 1 बजे अमित एक सुनसान स्टेशन पर खड़ा था। तभी एक पुरानी जर्जर ट्रेन आकर रुकी। अंदर अंधेरा था, बस एक बूढ़ा गार्ड खड़ा मुस्कुरा रहा था। अमित जैसे ही ट्रेन में बैठा उसे एहसास हुआ कि खिड़की के बाहर कुछ नहीं दिख रहा, न स्टेशन, न पटरियां, सिर्फ अंधेरा। तभी एक लंबी सफेद साड़ी पहने औरत उसकी ओर बढ़ी। उसके पैर उल्टे थे। डर के मारे अमित चिल्लाया, पर गार्ड भी गायब था। ट्रेन तेजी से हिलने लगी, अजीब आवाजें गूंजने लगी। अगली सुबह ट्रेन स्टेशन पर थी, पर अमित गायब था। उसकी सीट पर बस एक जला हुआ टिकट पड़ा था। क्या आप इस ट्रेन में सफर करना चाहेंगे?